हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी यहाँ बढ़िया हूँ, ठीक हूँ। और आप लोग जान ही गए होंगे कि आज का वीडियो जो है किस मकसद से है मेरा ये। तो मुझे आई है हिचकी, ठीक है। तो मैंने सोचा कि बहुत दिन हो गए हैं हिचकी का वीडियो नहीं अपलोड किया है, इसलिए मैंने सोचा कि चलो भाई आप लोगों को हिचकी का ब्लॉग दिखाया जाए बहुत दिनों के बाद। तो देखिए, हिचकी स्टार्ट हुई अचानक से ना। कोई कुछ भी मैंने ट्राई नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। नॉर्मल से मैं अभी लाइव बंद करके उठी ही थी कि तब तक मैं हिचकी स्टार्ट हो गई। तो मैंने सोचा अभी लाइव तो नहीं आऊँगी, इससे अच्छा एक व्लॉग बना लेती हूँ, जिससे कि हिचकी वाले जो हिचकी के दीवाने हैं उन लोगों को मेरा ये व्लॉग पहुँच जाए और वो लोग देखें। गलत तो ठीक है ना। अच्छा, कोई बोल रहे थे कि सो के करिए, सो के ज़्यादा देर तक तो नहीं, थोड़ा देर के लिए मैं दिखा सकती हूँ ब्रिजेश जी आपको। राइट हैंड ना। क्या? गंदा। हो गया, ऐसे मत करो। व्लॉग बना रहे हैं हिचकी का, बहुत हो गया। क्या खाने का मन नहीं कर रहा क्या? हाँ? खाओ, दोबारा ली हो ये फेंकने के लिए। कहाँ जाए, वहाँ पे ये चला आता है। हॉल में भी तो आवाज आता है ना।
मैं कुछ बोल नहीं रही हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ अपना गला दिखाना है, जो कि आप लोग सिर्फ वही बोलते हैं कि हिचकी टाइम में कुछ बोले ना, कुछ काम ना करें, सिर्फ अपना जो है गला दिखलाइए, हिचकी का जो कैसे साउंड करता है आवाज़ दिखलाइए, बस इतना ही। इसलिए मैं कुछ बोलती नहीं हूँ ये वीडियो बनाने टाइम में। हिचकी अच्छा लगे तो प्लीज़ उसमें सुपर थैंक्स का अगर ऑप्शन हो तो सुपर थैंक्स कुछ कुछ कर दीजिएगा। कितना जोर से हिचकी, ये मेरी रियल हिचकी एकदम जोरदार। इसका मैं थंबनेल में लिखूंगी टाइटल, जोरदार हिचकी, एकदम तेज आवाज। अलग अलग लोकेशन पे लेके जाऊंगी मैं आपको हिचकी का ब्लॉग दिखाने। देखिए एक मैं यहाँ आई, चिड़िया की चहकने की आवाज। आ गया मेरा लाल, उस साइड उस साइड। छोटे तुमको पसारने के लिए बोले थे ना, ऐसे पसारती हो। इसको बाहर फेंकना, बिस्तर पे नहीं गिरना चाहिए थोड़ा सा भी। क्या हो गया यहाँ की, क्यों आया? मैं कहाँ जाऊँ, ये लड़का जहाँ जहाँ जाती है।
हाँ रुको, अब जाने वाला है हिचकी शायद। हाँ? मैं पानी लेने आती हूँ। पानी लेके आएगा? हाँ। अरे बंद मत करो, हिचकी आने दो। तुम ज़्यादा हिचकी है। मेरे ज्यादा हिचकी है। हाँ। तुम्हें पानी लेना चाहिए। ये हमारे काजी कम है। नींद भी लग जाती है हिचकी पी दो, पानी पी लो। मेरे लिए बेटा पानी लेके आया है। फ्रिज पानी है। फ्रिज का पानी है। वो नहीं है, वो डोला पानी, डोला ये ठंडा बहुत पानी नहीं है, बहुत पानी। हाँ हिचकी गायब। हाँ गया चला गया हिचकी। आप पानी लेना दे, पानी मैं बोला पानी कुनी हो दे। हाँ मैं अकेले वाला। ये असली का बोला है कि पानी से कुछ नहीं होगा, पी लो है ना। हाँ तो मेरा लाला है दे, इतना दिमाग तेरे को लाला आया कहाँ चले मेरे बेटा? जी का पीठ फ्रिज में से आया। हाँ हाँ तो फ्रेंड्स, तो हो गई मेरी आज की हिचकी व्लॉग कंप्लीट। तो आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ सुपर थैंक्स ज़रूर करिएगा, और हाँ लाइक ज़रूर करिएगा। लाइक बहुत कम मिलते हैं, व्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन लाइक उस हिसाब से बहुत कम होते हैं। तो इसका मतलब लोग लाइक करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हिचकी व्लॉग कैसा लगा, ताकि और जब हिचकी आए तो मैं बनाऊं आप लोगों के लिए। कैसा बनाना है और किस टाइप का बनाना है हिचकी व्लॉग, वो सब ज़रूर लिखिएगा, ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिएगा। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।